मेरी पहली कविता है, तुम्हें पता ही नहीं चला। हम तुम्हारे गांव से खींच लाए हैं सारी फिजाएं, जो बंद कर दी हैं संग्रहालयों में, अब वे हमारी इच्छा से रंगमंच पर नाटक किया करेंगी। हम तुम्हारे गांव से खींच लाए हैं सारी फिजाएं, जो बंद कर दी हैं संग्रहालयों में, अब वे हमारी इच्छा से रंगमंच पर नाटक किया करेंगी। थोड़ा थोड़ा करके ले लिया है सारा जल, जंगल, जमीन, आसमान ढक लिया है तरंग जाल से, अब वे मांग और पूर्ति के मॉडल में भर दिए हैं। हमने तुम्हें दे दी हैं हवाएं, सपने दे दिए हैं, मोबाइल और टीवी भी दे दिया है। अब तुम उंगलियों से खेल सकते हो सिर्फ, तुम्हारे पैरों की ज़मीन हमारे पास है। हमने तुम्हें दे दी हैं हवाएं, सपने दे दिए हैं, मोबाइल और टीवी भी दे दिया है। अब तुम उंगलियों से खेल सकते हो सिर्फ, तुम्हारे पैरों की ज़मीन हमारे पास है। मज़े की बात है, जब ये सब हो रहा था तुम्हें पता भी नहीं चला, क्योंकि तुम भी नाचते गाते इसमें हमारे साथ थे। मज़े की बात है, जब ये सब हो रहा था तुम्हें पता भी नहीं चला, क्योंकि तुम भी नाचते गाते इसमें हमारे साथ थे। दूसरी कविता है, जड़ों के पास। पत्ते और टहनियाँ काटने से पेड़ नहीं मरते। पत्ते और टहनियाँ काटने से पेड़ नहीं मरते, वे और छतनार हो जाते हैं। पेड़ का जीना या मरना जड़ों पर है। पेड़ का जीना या मरना जड़ों पर है, कि जड़ों के पास खड़े होकर कौन पानी दे रहा है, कौन तेजाब डाल रहा है या बना रहा है ठूठ। अगली कविता है, माँ बाप। माँ बाप होना एक इम्तिहान है, एक रोमांच और आनंद भरा सफ़र। माँ बाप होना एक इम्तिहान है, एक रोमांच और आनंद भरा सफ़र। माँ बाप से कोई न कोई कमी छूट ही जाती है बच्चों की ज़िंदगी में। वे कमियाँ उस स्लेट की तरह होती हैं जिसे मिटाकर दोबारा लिखा नहीं जा सकता। जबकि माँ बाप अपनी ज़िंदगी जद्दोजहद में काटकर बच्चों की ज़िंदगी बनाना चाहते हैं। जबकि माँ बाप अपनी ज़िंदगी जद्दोजहद में काटकर बच्चों की ज़िंदगी बनाना चाहते हैं, तमाम लंद फंद करते हैं सिर्फ बच्चों के लिए। हर बच्चा बड़ा होकर यही शिकायत करता है अपने माँ बाप से, और अचानक एक दिन ठहराने लगता है अपने माँ बाप को ठीक, जब वह पहुंच जाता है माँ बाप की उम्र में, और उसके बच्चे ठहराने लगते हैं उसे भी गलत। हर बच्चा बड़ा होकर यही शिकायत करता है अपने माँ बाप से, और अचानक एक दिन ठहराने लगता है अपने माँ बाप को ठीक, जब वह पहुंच जाता है माँ बाप की उम्र में, और उसके बच्चे ठहराने लगते हैं उसे भी गलत। अगली कविता है, गांव। लौटकर गांव आया तो बचपन की तरह मिलना चाहा लोगों से। लौटकर गांव आया तो बचपन की तरह मिलना चाहा लोगों से। गांव में वे लोग नहीं मिले, जो मिले उनमें गांव नहीं मिला। गांव में वे लोग नहीं मिले, जो मिले उनमें गांव नहीं मिला। और गांव पर ही अगली कविता है, कि गांव अब जुड़ गया है बिजली और सड़क से। पगडंडियाँ कुछ सीधी सड़कें बन गई, छुपे ढके अंधेरों पर रोशनी पड़ गई। अब लोगों में शहर की बेचैनी भरी थी और गांव के अभाव। अब लोगों में शहर की बेचैनी भरी थी और गांव के अभाव। गांव अब शहर हुआ, न रहा गांव। गांव पर ही अगली कविता है, गांव को शहर से सड़क मिली और बिजली। गांव को शहर से सड़क मिली और बिजली तो ललक भी मिली। कुछ काम बढ़े, टीवी मिले, फ़ोन मिले, किससे अब कौन मिले। गांव में अब रुका न पाऊँ, नीम और पीपल जो कुछ बचे हैं, उनकी सूनी रह गई छाँव। फुर्सत किसे है, विदा है गांव। गांव में भी हो गए हैं सातिरों के मोल भाव। गांव में भी हो गए हैं सातिरों के मोल भाव। अगली कविता है, थोड़ा सा डर। थोड़ा सा डरना मजबूरी है,
कि बच्चे भूखे ना मरे। थोड़ा सा डरना मजबूरी है कि बच्चे भूखे ना मरे। थोड़ा सा डरना मजबूरी है कि बच्चे समझदार आदमी बन जाएं। इतना भी मत डरना जिंदगी के लालच में कि डर में तुम खदेड़े जाओ। पर इतना भी मत डरना जिंदगी के लालच में कि डर में तुम खदेड़े जाओ। अगली कविता है तुम्हारी खुशी में। तुम्हारी खुशी में तुम्हारे लिए ढोल बजा रहे थे, नाच रहे थे तुम्हारे साथ, गा रहे थे तुम्हारी खुशी के गीत, दुआएं दे रहे थे तुम्हारी पीढ़ियों के लिए। तुम्हारी खुशी में तुम्हारे लिए ढोल बजा रहे थे, नाच रहे थे तुम्हारे साथ, गा रहे थे तुम्हारी खुशी के गीत, दुआएं दे रहे थे तुम्हारी पीढ़ियों के लिए। तुम्हारी खुशी में खा रहे थे तुम्हारे व्यंजन, पी रहे थे तुम्हारे पान, तुम्हारी जी हुजूरू में बढ़ा रहे थे तुम्हारा ही सम्मान। तुम्हारी खुशी में तुम्हारे लिए कर रहे थे वे सब कुछ, तुम्हारे लिए ही थी खुशी उनकी। वे ढोल बजाने वाले अपने लिए सिर्फ गुस्से से भरे थे। वे ढोल बजाने वाले अपने लिए सिर्फ गुस्से से भरे थे। अगली कविता है जीवन को नदी होना चाहिए। नदी को नदी होने के लिए पानी के साथ बहाव चाहिए। नदी को नदी होने के लिए पानी के साथ बहाव चाहिए। बहाव यानी ऊंचाई से नीचाई, धन से ऋण, गर्म से ठंडा। पानी तो झील में भी होता है, ताल और पोखर में भी। पानी तो झील में भी होता है, ताल और पोखर में भी। वह नहीं हो जाता है नदी। ठहरा हुआ पानी सड़ने लगता है, बहता हुआ पानी रहता है साफ और ताज़ा। पानी जितना टकराता है जड़ों और पत्थरों से, गिरता है ऊपर से नीचे, वह ताज़ा और मीठा होता जाता है। जीवन को नदी की तरह होना चाहिए, झील की तरह नहीं। जीवन में बहाव होना चाहिए, ठहराव नहीं। बहाव यानी सुख से दुख या दुख से सुख। ठहरा हुआ सुख चुभने लगता है और ठहरा हुआ दुख हो जाता है पत्थर। ठहरा हुआ सुख चुभने लगता है और ठहरा हुआ दुख हो जाता है पत्थर। नदी की तरह बहने में टकराहटें तो हैं, जीवन में ताजगी और मिठास भी है। नदी की तरह बहने में टकराहटें तो हैं, जीवन में ताजगी और मिठास भी है। अगली कविता है जीवन महसूस नहीं हुआ। सुर्ख फूल तो खिले, छवि भी उभरी आँखों में, महकी मिट्टी भी, कोयल भी कूकी, झरने भी गिरे, जंगल भी फूले, फसलें भी लहलाई, ओंठ भी मुस्कुराए, जवानी भी आई, बच्चे भी खिलाए। सुर्ख फूल तो खिले, छवि भी उभरी आँखों में, महकी मिट्टी भी, कोयल भी कूकी, झरने भी गिरे, जंगल भी फूले, फसलें भी लहलाई, ओंठ भी मुस्कुराए, जवानी भी आई, बच्चे भी खिलाए। जो तुमने किया अमूमन वो सब किया, वो सब देखा, बस अभाव और अपमान में सिर्फ जीवन महसूस नहीं हुआ। बस अभाव और अपमान में सिर्फ जीवन महसूस नहीं हुआ। एक गज़ल है माँ। माँ को माँ कहने से बचपन लौट आता है। माँ को माँ कहने से बचपन लौट आता है। गले लगकर 5 की उम्र में 55 लौट आता है। गले लगकर 5 की उम्र में 55 लौट आता है। माँ को माँ कहने से बचपन लौट आता है। थोड़ी सी जुदाई कितना रुलाया करती थी, थोड़ी सी जुदाई कितना रुलाया करती थी। तेरे लौट आने से लगता था चमन लौट आता है। तेरे लौट आने से लगता था चमन लौट आता है। देर सवेर लौटता हूँ सब चिंता करते हैं, सब चिंता करते हैं। देर सवेर लौटता हूँ सब चिंता करते हैं। तेरे कह देने भर से माँ जीवन लौट आता है। तेरे कह देने भर से माँ जीवन लौट आता है। तुझे मेहमान होने का एहसास न हो जाए कहीं, तुझे मेहमान होने का एहसास न हो जाए कहीं।
तुझसे रूठ लेता हूँ कभी तो बचपन लौट आता है, तुझसे रूठ लेता हूँ कभी तो बचपन लौट आता है। ये पेड़ हैं हरे भरे सब पर पतझड़ आना है, ये पेड़ हैं हरे भरे सब पर पतझड़ आना है। तुझे देख कर माँ जीवन का दर्शन लौट आता है, तुझे देख कर माँ जीवन का दर्शन लौट आता है। माँ को माँ कहने से बचपन लौट आता है।